अरे रुको, वो उसमें मत डालो, उससे वो मशीन ब्लास्ट हो सकती है। तुम्हें कैसे पता कि ये मशीन ब्लास्ट हो जाएगी? क्योंकि मेरे साथ ऐसा एक बार हो चुका है। लेकिन तुमने ये खाना उसमें रखा तो वो क्यों नहीं ब्लास्ट हुआ? क्योंकि ये एक खाने वाला पदार्थ है। फिर भी अगर तुम्हें रखना है तो ठीक है, मैं जा रही हूँ। ये भी तो खाने वाला ही है, ये मुझे बहका रही थी। आह बचाओ। मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था। मुझे लगा तुम मजाक कर रही हो। आगे से भूल कर भी उसमें वो सब फालतू की चीजें मत रखना। और तुम बताओ आशीष, तुम्हें क्या खाना पसंद है? देखो, मुझे ऑयल वाला खाना छोड़ा के कोई भी खाना चलता है। ये लो आशीष, तुम ये राशिला मिट खाओ, ये बहुत स्वादिष्ट है। रिया, ये उसे ऑयल वाला खाना पसंद नहीं है। अरे वो ऑयल वाला नहीं है, वो तो मसाले में मिला हुआ है। मुझे सब पता है कि कौन खाना कैसा है। देखो रूही, मैं बोल रही हूँ ना, ये ऑयल वाला नहीं। ये लो आशीष, खाओ तुम। मुझे नहीं खाना है ऑयल वाला खाना। देखो रिया, मैंने बोला था ना कि वो नहीं खाएगा। अरे यार, वो सच में ऑयल वाला खाना नहीं था। चुप रहो, कब से चिल्ला रही हो? ऑयल वाला नहीं है। बाय बाय दोस्तों, अब मैं जा रही हूँ घर। रुको रूही, वो तुम्हारा घाघरा नीचे लटक रहा है। अरे मैं ऐसा ही कपड़ा पहनती हूँ। रूही, वो कपड़ा तुम्हारे साइकिल के चैन में फंस जाएगा। अरे नहीं फंसेगा, मैं रोज साइकिल चलती हूँ। पहले ये वीडियो देख लो। अरे रिया, कुछ नहीं होगा, मैं जा रही हूँ। बाय बाय दोस्तों, मैं जा रही हूँ। रूही, संभाल के जाना। आ बचाओ।